हेलो दोस्तों, तो अगर आपके पास भी एक एलईडी स्मार्ट टीवी है और उसमें साउंड नहीं आ रही है, मतलब कोई भी आप मूवी देख रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं लेकिन आवाज़ नहीं आ रही, तो आपको मैं कुछ सेटिंग बताने वाला हूं। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने रिमोट में एक बार जो वॉल्यूम का बटन होता है उसे अप डाउन करके देख लेना। तो सबसे पहले चलिए हम यहाँ पर कोई ऐप को ओपन कर लेते हैं। जैसे यूट्यूब है तो चलिए हम यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं यहाँ पर। और ये देखिए अभी जो है यहाँ पर यूट्यूब ओपन हो रहा है और मैं आपको अभी कोई भी एक वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे वीडियो हैं। अब हम किसी भी एक वीडियो को अगर हम चला के देखते हैं, जैसे ये है, तो चलिए हम इसे प्ले करते हैं। ठीक है, और ये देखिए यहाँ पे अभी ये स्टार्ट हो रहा है और ये देखिए आवाज़ जो है अभी इसका नहीं आ रहा होगा आपको। ठीक है, तो इसका नहीं आने का क्या कारण है वो बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए प्लस जो वॉल्यूम का बटन है ये हम प्रेस करेंगे और ये देखिए देख रहे हैं अब जाके इंक्रीज हो रहा है। पहले क्या हुआ था, ये 0 पे था। तो एक बार ये भी चेक कर लेना कहीं गलती से वो ना हो गया। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, रिमोट में एक म्यूट का बटन होता है, एक बार उसको आप चेक कर लें। ये देखिए यहाँ पे है म्यूट का बटन। ठीक है, तो एक बार ये इसे भी प्रेस करके देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे आ गया है ना। इसे हम दोबारा कर देंगे इसे प्रेस, तो यहाँ से देखिए अब हट चुका है। तो ये तो था जनरल सेटिंग। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ और सेटिंग, जिससे कि आप अगर आपके टीवी में आवाज़ नहीं आ रही है तो आप सही कर सकते हैं। आपको जो है अपने रिमोट से एक सेटिंग का जो बटन आपको दिखता है इस पर टैप करना है, इसको क्लिक करना है। तो चलिए इसे हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है साउंड का। आपको साउंड पर चले जाना है। साउंड पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए साउंड आउटपुट आ रहा है लिखा हुआ, ये देखिए साउंड आउटपुट लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि ये जो है टीवी स्पीकर पे ही होना चाहिए। ठीक है, अगर मानिए ये टीवी स्पीकर पे नहीं है तो क्या होगा, ऑडियो का जो आउटपुट है मानिए आपका स्पीकर लिस्ट पे चला गया, तो मानिए आपने टीवी में से कोई ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया तो आवाज़ वहाँ जा रहा होगा। ठीक है, आपकी टीवी से आवाज़ नहीं आएगा, वो ब्लूटूथ का जो स्पीकर होगा उसमें चला जाएगा आवाज़। तो ये ध्यान देना है आपको कि टीवी स्पीकर पे होना चाहिए। और अगर ये भी ठीक है तो आपको क्या करना है, नीचे आना है और यहाँ पे एक एक्सपर्ट सेटिंग है, इसमें हम इसको पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, ये बटन यहाँ प्रेस करेंगे एक्सपर्ट सेटिंग के लिए। एक्सपर्ट सेटिंग पे जैसे हम क्लिक करते हैं आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट साउंड का, इस पे आपको यहाँ पे प्रेस कर देना है। देखिए अब क्या आ रहा है, रीसेट साउंड सेटिंग, आपको करना है यस। तो हम करेंगे यहाँ पे यस। ठीक है, अब क्या होगा, जो टीवी का जो साउंड का जो सेटिंग होगा डिफ़ॉल्ट वो रीसेट हो जाता है। उसके बाद इसका जो आवाज़ है आपके टीवी में आने लग जाएगा। ठीक है, अगर फिर भी नहीं आता है तब जाके आप टीवी को दुकान पे ले जाके दिखा सकते हैं। ठीक है, तो ये तो था दोस्तों कि अगर आपकी टीवी में आवाज़ नहीं आता है तो कौन कौन सी सेटिंग आपको चेक करनी है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।